أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। खुश आमदीद आपको हमारे चैनल एक्सीलेंट एडी पर। हमारा जो ये चैनल है वो कंप्यूटर रिपेयर करने के मतलब है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आपने जो है लैपटॉप को अपग्रेड करना है, उसके मतलब आज का हमारा ये जो वीडियो है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। चलो चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले इसका जो बैक के सारे स्क्रूओं को निकालना है और ये जो रबड़ लगी हुई है इसके नीचे स्क्रू लगे हैं, इनको निकालना है। फिर इस तरह से आपने इसका जो है बैक का कवर को ओपन करना है। पीछे से सारे स्क्रू निकालने के बाद फिर आपने कीबोर्ड को ओपन करना है और कीबोर्ड के नीचे जो स्क्रू लगे हैं इनको आपने निकालना है। कीबोर्ड को निकालने के बाद इस तरह से आप जो है इसका बैक का कवर उसको निकालेंगे। इस तरह इसका ऊपर से कवर निकालने के बाद अब जो है हम इसका नॉर्मल HDD को निकालेंगे और इसका जो रैम लगा हुआ है वो नीचे लगा हुआ है और इसके अंदर 2 स्लॉट हैं। और इसका जो रैम है पहले इसके अंदर 4 GB था और अब हम एक और 4 GB लगाएंगे और इस तरह इसको हम 8 GB जो रैम कर देंगे और HDD की जगह पे हम SSD हार्ड डिस्क लगाएंगे। और ये जो रैम है PC3 है और इसकी बॉय स्पीड है 12600। क्योंकि ये HP के मॉडल को आपको अपग्रेड करने के लिए इसको पूरा खोलना पड़ेगा। जो इसका रैम है वो मदरबोर्ड के नीचे लगी हुई है और मदरबोर्ड को निकालना पड़ेगा। निकालने के बाद फिर आप जो है उसकी जगह पे दूसरा रैम लगा सकते हैं। तो
क्योंकि इसको अपग्रेड करने के लिए आपको पूरे का पूरा सिस्टम को जो है उसको ओपन करना पड़ेगा। इस तरह से इसके अंदर नई हार्ड डिस्क लगाने के बाद और रैम लगाने के बाद आपको उसी तरह से इसको बंद करना है। मदरबोर्ड को फिक्स करने के बाद फिर उसके ऊपर आपने ये कवर लगाना है। कवर लगाने के बाद फिर जो कीबोर्ड के नीचे स्क्रू लगे हैं उनको लगाना, उसके बाद कीबोर्ड को लगाना, उसके बाद फिर आपने बैक की साइड पे जो इसके स्क्रू लगे हुए हैं उनको लगाना है। इस तरह से हमने ये सिस्टम को अपग्रेड कर दिया है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।